आसला पाणीपाग को नहीं एक बड़ अपडेट पुणी घूर्णी बलय आसंता 4 दिन पर्यंत विभिन्न जिला पाई येलो वार्निंग जारी। तेबे आसंतु जानिबा कोन रहिछि एहा कोनी संपूर्ण रिपोर्ट। तेबे ता पूर्व सब्सक्राइब करिनतु ओडिया टीवी दुनिया को एवं पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को प्रेस करिनतु। तेबे उत्तर बंगोपसागर और यार संलग्न अंचल उपरे पुणी एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि एवं एहार प्रभाव रे आसंता कालीठारु दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर और यार संलग्न अंचल एक लघुचाप बलय सृष्टि हेबो। फल 28 रु 30 तारिख पर्यंत सारा राज्य रे वर्षा हेबो। किछि स्थान रे प्रबल वर्षा हेबार आशंका रहितिबा बेले खालुआ जमी रे पानी जमी रही फसल हानिर समस्या उपजी पारे। एणु एबेठारु जल निष्कासन व्यवस्था करने आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु परामर्श दिया जायछि। तेबे केन्द्रर सूचना मुताबक आसंता काली सुंदरगढ़, केउझर, मयूरभंज, बालेश्वर, जाजपुर, भद्रक आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना रहितिबा बेले 13 तारिख दिन केउझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा और ढेंकानाल आदि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही। एथिसह जगतसिंहपुर, कटक, अनुगुल, देवगढ़, सुंदरगढ़ और संबलपुर आदि जिले में प्रबल वर्षा हेबो। तेबे ता परदिन वर्षार परिमाण और विस्तृति बढ़िबो। सुंदरगढ़, देवगढ़, संबलपुर, अनुगुल, केउझर और मयूरभंज जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। एथिसह बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, झारसुगुड़ा, सोनपुर, बरगढ़ और ढेंकानाल आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। 15 तारिख दिन मध्य राज्य में वर्षा जारी रहिबो। सेथिपई केन्द्र पक्षरु आसंता 12 रु 15 तारिख पर्यंत विभिन्न जिला पाई रहिछि येलो वार्निंग। आगामी 4 दिन राज्य में वर्षार संभावना रहितबारु विभिन्न जिला को वार्निंग जारी करा जायछि। आगामी पाणीपाग रिपोर्ट कोन हेबो जानिया पई चाहुतिले हमस्त जोडी होई रहिथांतु एवं आपणकर अंचल वर्तमान पाणीपाग परिस्थिति किभଳି भाव रहिछि हमको कमेंट माध्यम जणांतु। वीडियो को लाइक एवं शेयर करंतु। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।